यह जानकारी इंटरनेट से ली गई है और केवल जानकारी पर्पस से वीडियो बनाई गई है। बिना डॉक्टर की सलाह लिए केवल वीडियो देखकर सेल्फ मेडिकेशन न करें। दोस्तों, दवा दारू चैनल पर एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, सर्दी का मौसम है, ऐसे में खांसी होना आम बात है। दोस्तों, खांसी आमतौर पर 3 प्रकार की होती है। सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, काली खांसी। सूखी खांसी में बलगम यानी म्यूकस ना के बराबर निकलता है। बलगम वाली खांसी यानी गीली खांसी में बलगम आराम से और अधिक मात्रा में निकलता है, जबकि काली खांसी में अचानक दौरे के रूप में उठती है और खांसते खांसते पलटी हो जाती है। इसमें वूप की आवाज़ सुनाई देती है। आज हम रिव्यू करेंगे सूखी खांसी के सिरप रेक्सकॉफ डीएक्स का, जो कि सिप्ला कंपनी का है, जिसका फार्मूला है डेक्स्ट्रोमेथार्फान एंड क्लोरोफेनिरिमिन मिलेट। इस फार्मूले के कई सिरप मार्केट में मिलते हैं, जैसे कि एस्कोरिल डी, सोवेंटस डी, एम्ब्रोलाइड डी इत्यादि। डॉक्टरों द्वारा इस फार्मूले का यूज़ सूखी खांसी में किया जाता है। इसके साथ डॉक्टरों द्वारा कुछ एंटीबायोटिक्स भी रोग की सीवियरिटी के अकॉर्डिंग यूज़ किए जाते हैं। खुद से इसका या किसी भी दवा का यूज़ ना करें। यह वीडियो सिर्फ जानकारी पर्पस से है। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। इसका प्राइस है 128 रुपीज़, मतलब 128 रुपये। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को आगे शेयर ज़रूर करें, ताकि दूसरे लोग भी इस सिरप के बारे में जानकारी ले सकें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।